स्पेस से आई एक ऐसी मिस्टीरियस आवाज जिसने नासा और सभी स्पेस एजेंसीज को हैरान कर दिया था और लास्ट में आप भी हैरान हो जाएंगे। इसमें कोई शक नहीं कि जितना गहरा हमारा स्पेस है उससे भी ज्यादा गहरे इसमें छुपे राज हैं। 28 नवंबर 1961 में 2 इटालियन भाइयों ने अपने स्पेस ऑब्जर्वेटरी से एक काफी अजीब साउंड रिकॉर्ड किया था। इसमें एक औरत स्पेस से कुछ बोलने की कोशिश कर रही थी। उन दोनों भाइयों के मुताबिक ये औरत शायद बोलना चाह रही थी हॉट हॉट ऑक्सीजन ऑक्सीजन। पहले तो उन भाइयों को ये लगा कि ये कोई एयरक्राफ्ट इमरजेंसी है, इसलिए इन्होंने नासा और दूसरी स्पेस एजेंसीज को इन्फॉर्म कर दिया था। लेकिन बाद में जो बात उन्हें पता चली वो सुनकर आप भी शॉक हो जाएंगे। दरअसल 1961 से पहले किसी भी स्पेस एजेंसी ने एक फीमेल एस्ट्रोनॉट को स्पेस में भेजा ही नहीं था। तो फिर ये आवाज किसकी थी? क्या ये कोई एलियन थी जो अपना मैसेज कहीं और भेजना जा रही थी? आपको क्या लगता है मुझे कमेंट में बताना।